तो दोस्तों मिलिए इस आदमी से जिसने हिचकियों में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। जी हाँ, दरअसल अमेरिका के रहने वाले चार्ल्स ऑसबॉर्न जो कि एक फार्मर थे, एक बार एक होक को टपका रहे थे। तो एक्सीडेंटली उनका डियाफ्राम यानी वो मसल जिसकी मदद से हम सांस ले पाते हैं डैमेज हो गया। और इसके बाद उनको इटर्नल हिकअप्स यानी हमेशा के लिए हिचकियाँ आनी शुरू हो गई, जो कि 1922 से लेकर 1990 तक यानी 58 साल तक उनको हिचकियाँ आती रही। और इंटरेस्टिंगली इनको एक मिनट में 40 हिचकियाँ आती थी, जो कि बाद में कम होकर 20 हो गई। और ज़िंदगी भर इसका इलाज नहीं मिला और लास्ट में मौत ने इसका इलाज कर दिया। तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।